12 बजे घड़ी में मैडम जी सो रही हैं, बच्चों की फौज आके मेरी जान को रो रही है। बाबू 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 खाना दो, भूख लगी है। चुप है। 12 बजे घड़ी में मैडम जी सो रही हैं, बच्चों की फौज आके मेरी जान को रो रही है। बच्चों के बीच बैठा बच्चों के बीच